एल वाली जाली है एल रिंग की, ठीक है। उसके बाद ये एल रिंग है। ये डीजल 2C गाड़ी है, इसका हम इंजन ओवरऑल कर रहे हैं। ये सेकंड नंबर रिंग है, इसका टी ऊपर आना चाहिए टॉप, ठीक है। ये फर्स्ट नंबर रिंग है टॉप, इसकी टी का निशान ऊपर आना चाहिए। टी का निशान दिखाओ, टी का निशान ये है, ये बहुत बारीक है, ये नज़र नहीं आता। उसके बाद हम करेंगे इंशाल्लाह। ये इस गाड़ी का इंजन हम बना रहे हैं। 3 नंबर पिस्टन है, ये एल वाली रिंग है। ये टॉप फिर ये रिंग क्लिप के साथ हम इसको टाइट करके फिर क्या करेंगे, रिंग फिर कर रहे हैं। चेक करो, ठीक है। थोड़ा और आने दो, बस ठंड हो गई। ये इसकी मक्खी फिट इस तरफ होगी, चेक करें। उस्ताद आया तो ये बैठा है, ये देखे पिछले टॉप घाट जो बहुत ज़्यादा है।